अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त फरहान और आप देख रहे हैं एक्वाटिक फिशर। वेलकम टू माय अनदर वीडियो। उम्मीद है कि सब खैर वाफियत से होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज 4 तारीख है और बुध का दिन है, वेडनेसडे। तो शिकार का प्रोग्राम बन गया था मेरा और हुमैर भाई का। ज़िशान भाई का भी था पर वो आ नहीं सके, ऑफिस की वजूहत थी, थोड़ी उनको रिलीफ नहीं मिला। बाकी मैं और हुमैर भाई पहुँचे हैं अपने पॉइंट पे। 3:25 हो रहा है, म्यारी वक्त पे पहुँचे जैसा कि हम पहुँचते हैं। और पानी उतार लगा हुआ है, पानी भी दिखाते हैं और काफ़ी शिकारी भाई भी आए हुए हैं हमारे, वो भी दिखाते हैं आपको। उमर भाई से भी रिपोर्ट दिलवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम उमर भाई। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है उमर भाई? कैसे हो? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। टाइम हो रहा है 3:26। जैसे उस दिन आए थे 3:49 हो रहे थे। पानी उतार लगा हुआ है तो मैं डोरी बना रहा हूँ 14 नंबर के कांटे पर, और केचुआ और झींगा लेके आए हैं। झींगा और केचुआ ही लाए हो? झींगा और केचुआ लाए तो अच्छे की अपडेट देंगे इंशाल्लाह ताला तमाम। तो ये प्लग क्यों लगाते हो आप? ये प्लग इस वजह से लगाता हूँ कि डोरी बिल्कुल स्ट्रेट सीधी बैठती है। अच्छा, ये तो वो कार का प्लग लग रहा है। तो इंशाल्लाह ताला अपने दोस्तों को आज का फिर भरपूर गेम दिखाएंगे अल्लाह के हुक्म से। बड़ा बोल तो अल्लाह पाक का है, हमारा कोई भी नहीं है, मगर आपको अपडेट देंगे वीआईपी तरीके से आज की भी। जिस तरीके का पानी है माशाल्लाह गंदा पानी हुआ हुआ, और पानी में हवा नहीं है। जिस तरीके की हवा होती है ना, उस तरीके की पानी में हवा नहीं है। तो डोर तैयार कर रहा हूँ अपनी भी और फरहान भाई की भी। ठीक हो इसके गया, बाद इंशाल्लाह ताला अपडेट देते हैं। ओके उमर भाई। देख लें भाई दोस्तों, 3:26 टाइम हो रहा है, ठीक है। इंशाल्लाह बस डोर करते हैं और फिर रिपोर्ट देते हैं आपको। पानी भी देख लें, पॉइंट पे आए हुए हैं काफ़ी शिकारी भाई भी। आगे भी एक पॉइंट बन गया, ये होटल था, ये टूट गया है। फटे वट्टे इसके हटा दिए, प्लेन कर दिए जगह और पॉइंट बना दिया। उमर भाई को फर्स्ट स्ट्राइक लाते हुए उमर भाई, पहली गोली है, गोली और साथ कचरा। क्या बात है उमर भाई। चलो दोस्तों, शुरुआत तो हो गई 3:46 पे। डोर बहुत उस तरफ भाग रही है, उतार लगा हुआ है पानी, और काफ़ी बोइयाँ भी घूम रही हैं ऊपर ही पानी के। दिखाता हूँ वो भी मैं आपको अभी आगे जाके। बाकी पानी थोड़ा उतरे और डोर रुके तो फिर गेम का चांस है। क्यों तेज़ है पानी, कोई चाल वगैरह नहीं हो रही। वो अंकल को लगी है, देखें वीडियो में निकाली है उन्होंने 2-3। देखें इधर भी 2 लग गया, चाल है मुझे भी। दोस्तों, मैंने कहा ना स्ट्राइक है मेरे पास, लेकिन वो बदकिस्मती से लेडी फ़िश थी, यहाँ आके रह गई। अच्छे साइज़ की थी। अभी फिर से केचुआ लगा रहा हूँ और फिर से डोर करते हैं। ये उमर भाई सब गीले हो गए, पानी आया। तो शुरुआत हो गई, गोली आई है मुझे भी, एक पहला दाना आया अभी। इसको रिलीज़ करते हैं और फिर रिपोर्ट देते हैं आपको दोबारा डोर करके। दोस्तों, गेम तो ना होने के बराबर है। बाकी ये यहाँ पे बोइयों का एक स्कूल लगा हुआ है, कोई मीटिंग कर रही है ये आपस में, दिख रही होंगी आपको। गेम तो बस ना होने के बराबर है। गेम तो बोरे लग रहे हैं और मुश्किल लग रहे हैं, गोली लग रहा है छोटे साइज का। चाले काफ़ी देर बाद स्ट्राइक हुई है उमर भाई को। गोली खग्गा खग्गा। क्या बात है दोस्तों, ये धोतर लगा है छोटे साइज का। अब इसको आज़ाद करता हूँ और फिर से डोर करता हूँ। और गेम ना होने के बराबर ही चल रहा है। 4:30 हो गए, प्लांट पे जाने का सोच रहे हैं कि प्लांट पे जाएं। पहले इसको आज़ाद कर दूँ। उमर भाई को एक और स्ट्राइक रिलीज़ हो गया भाई, दाना ही निकल गया। धोतर आज़ाद करते ही नेरे की आमद। अच्छे साइज का एक नेरा। पहले इसको रिलीज़ करते हैं और फिर से डोर करते हैं। कपड़तान आ गया अच्छे साइज़ का, इसको फिर रिलीज़ करते हैं और फिर से करते हैं, वीडियो बनाते हैं। बाद उमर भाई को स्ट्राइक, और इधर मुझे भी स्ट्राइक हुई है। हीरा देखें भाई, जेन्युइन हीरा है, जेन्युइन। ये हीरा लगा है मुझे, उमर भाई को भी स्ट्राइक हुई और मुझे भी, जेन्युइन हीरा। एक और स्ट्राइक, क्या है? नेरा है, गुड। उमर भाई को एक और स्ट्राइक, मुश्का है।
रिलीज कर रहे हैं उमैर भाई। ग्रेट। तो आया है, बस रुक रुक के चाल हो रही है, डांस कर रहा है गंदिया। इसको रिलीज करते हैं और फिर से डोर करते हैं। केचुए का ही गेम चल रहा है अभी तक। उमैर भाई को एक और स्ट्राइक कपड़दान। लाइव बना नहीं सका, मैं अपनी डोर फेंक रहा था। बेहतरीन नाइस साइज का धंधिया और उसी के साथ जोड़ी में हीरा। ये अभी स्ट्राइक हुई है मुझे। बहुत अच्छे साइज़ का धंधिया, बहुत ही बेहतरीन साइज़ का। ये हीरा है, छोटे साइज़ का है थोड़ा, लेकिन ये धंधिया अच्छे साइज़ का है। सभी गेम शुरू हुआ है दोस्तों। तो जोड़ी निकाली है मैंने, दो एक साथ हैं, एक हीरा है और एक धंधिया है। दोनों को भी निकालता हूँ और फिर से डोर करते हैं अपनी। उमैर भाई को एक और स्ट्राइक। बेहतरीन बेहतरीन कपड़दान लगा है छोटे साइज़ का। ये है पर इसको रिलीज़ करते हैं और फिर से डोर करते हैं। उमैर भाई को एक और स्ट्राइक। कपड़दान है, ला रहे हैं उमैर भाई कुछ। बस भाई दोस्तों, देखा आपने, आज कोई इतना ख़ास गेम नहीं है, बस ये है गुजारा है, टाइम पास हो रहा है। उमैर भाई ने जो पकड़ा था वो रिलीज़ कर दिया दाना भी। मैं भी लगा हुआ हूँ कोशिशों में, ना होने के बराबर ये गेम और चाल। देखते हैं फिर भी क्या बनती है रिपोर्ट। उमैर भाई की डोर टूट गई थी, उमैर भाई ने डोर बनाई है दोबारा, और तारू डोर बनाई है। मैंने तो भाई शिकार ख़त्म कर दिया बिल्कुल। 6:08 हो रहे हैं, कोई ख़ास गेम ही नहीं हो रहा है, दिल ही नहीं कर रहा है खेलने का। उमैर भाई ने अभी डोर फेंकी है, देखते हैं उमैर भाई को क्या लगता है। तो दोस्तों आज का कोई इतना ख़ास मज़ा नहीं आया गेम का, दिखाते हैं रिपोर्ट वीडियो के एंड में क्या है, पर इतने ख़ास दाने नहीं लगे कोई। ये बोइयाँ देखें करीब में, जाल हो ना बंदे व जिंदा बोई पकड़े, जिंदा चारा। ये भाई आए हैं, अभी इन्होंने डोर की और इनको दाना हुआ है पहला। असल शिकार ना होने की वजह ये भी है, जो ये पानी जो इतना साफ़ हुआ हुआ है ना, इतने साफ़ पानी में मछली बहुत कम चांस होते हैं लगने के। लगती है पर बहुत कम चांस होते हैं। यही अगर मर्करी वाटर होता थोड़ा मट्टी के कलर का या शेड डाला ना, फिर इसमें बेहतरीन लगती। और दाना लगा है भाई को। बबलू को भी स्ट्राइक हुई थी, मिस हो गया। चलो कोई मसला नहीं है, कोई मसला नहीं है। फिर से ख़त्म हो गया लग रहा है चारा आपके पास। ये केचुआ भी एंड है, बस आखिरी डोर है अपनी। इसके बाद अल्लाह खैर सलाह। कल का दिन छोड़ के इंशाल्लाह ताला हम लोग चाइना पोर्ट जाएंगे। चाइना पोर्ट पे गेम हाँ, करना। कल का दिन छोड़ के चाइना पोर्ट पे जाएंगे, जुम्मे का दिन इंशाल्लाह। उमैर भाई को स्ट्राइक। ये मेरा कपड़दान है, छोटा कपड़ू आ गया भाई। छोटा कपड़ा।
दिखाएंगे एंड में आपको भरपूर गेम क्या है क्या नहीं। रिपोर्ट क्या हुआ? हुक्की नहीं लगा? चलो चलो कोई मसला नहीं है। केचुआ तो हो गया है ख़त्म, झींगे के रह गए हैं 2-4 दाने। डोरी करिए दोस्तों, बताएंगे इंशाल्लाह ताला आपको। ये आखिरी डोरी जो मेरे पास चारा एंड हो गया, तो बाकी अपने दाने दिखाएंगे, उसके बाद वीडियो का एंड करेंगे इंशाल्लाह ताला। ओ थी चाल ऐसा खींचा है ना बस, ठीक है, हुक नहीं हुआ, हुक नहीं हो रहा। देखो दोस्तों कैसी चाल हो रही है। लाइव चाल दिखा रहा हूँ मेरे भाई। छोटा मछली है तभी तंग कर रहा है, मुंह मार के, पूरा नहीं खा रहा। झींगा ही निकल गया। नहीं यार फेंकी और झींगा ही निकल गया, सही झींगा लगा। ये था हमारा आज का गेम दोस्तों, तो इतना ख़ास गेम नहीं हुआ, बस ये है कि टाइम पास हो गया अच्छा। इसी के साथ वीडियो का एंड करते और इंशाल्लाह फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। और कहाँ जाने का है आपका? इंशाल्लाह ताला जुम्मे वाले दिन जाएंगे हम चाइना पोर्ट, वाइट हाउस नहीं आएंगे, चाइना पोर्ट पे खेल के देखेंगे गेम। चाइना पोर्ट की भी बड़ी भरपूर रिपोर्ट आ रही है इंशाल्लाह ताला, तो वहाँ की अपडेट भी आपको देंगे जुम्मे वाले दिन इंशाल्लाह।